अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज सुबह हम आ गए हैं अपने सील मुर्गों की तरफ। वाश लगी हुई थी जिससे थोड़ा लेट हो गया। तो सबसे पहले हम आपको अपना जो बीमार चीज़ है उसको चेक करते हैं जाके। ये चेक करें जी, ये है वो शहज़ादा जो काफ़ी बीमार है। ये चेक करें जी, खाना वगैरह इसको पोट खाली है, बिल्कुल ही पोट खाली है इसकी। मैं अंडा इसको डाल के पा रहा, थोड़े अंडा भी इसने खाना छोड़ दिया, पता क्या वजह। ये चेक करें। हाँ, अभी ये कि दाना खाएगा तो अभी ठीक होगा, वैसे तो मुश्किल हो जाएगा। फिर भी कोशिश करते हैं इसको चौकस करने की। ये चेक करें। बाकी है कि दाना वगैरह के बाद को देखते हैं। दवाई वैसे 3 दिन इसको लगातार दी है। एक पहले दिन दिया है क्या नाम है ब्रूफिन, एक दिन इसको दिया है मैथिकोपाल, एक इसको दिया है क्या नाम है, नाम नहीं मुझे याद आ रहा, नेट्रोजन नोविडेट की गोली पहले दिन इसको ये दी थी। तो लगातार 3 दिन हमने इसको दी है गोली। तो आज इसको कुछ भी नहीं देंगे, दवाई वगैरह मैं दाना वगैरह खा लेंगे, दवाई वगैरह नहीं देंगे। चेक करते हैं हमको। बाकी ये चेक करें मुर्गा वगैरह दाना वगैरह डालते हैं, फिर हम चेक करते हैं इसके अंदर ये चूज़े इधर ही। बाकी है छोटे चूज़े घूम रहे हैं ये वाले, 3 ये हैं तो 3 बार होंगे। ये देखेंगे माशाल्लाह। चेक करें, दाना वगैरह डालना सबको हमें। ये सोलर पड़ी हुई है हमारी, बॉय निकाली थी रात को, अंदर हमें याद नहीं रहे। तो अभी जो मैं आपको चेक कराता हूँ, ये है जी हमारा कॉकटेल का पेयर। ये देखिए जी, ये हमारा कॉकटेल का मेल और फीमेल मुकम्मल जोड़ा है। चेक करें। ये अब इसके नीचे ये लबट का जोड़ा है। नीचे ये बताओ तो इसके नीचे भी जोड़ा है वो। बाकी ये चेक करें आप लोग, क्या नाम है, लव बर्ड है ये भी सारे। और एक कॉकटेल का बच्चा ये घूम रहा है कॉकटेल। इधर आ गए मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मिट्टू मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मिट्टू मिट्टू, मियाँ मिट्टू, तेरी खानी है मिट्टू, ओए मिट्टू मिट्टू, ये मिट्टू आ गया। वो ये है जी हमारा तोते का सेटअप। अभी ये लव बर्ड ज़्यादा इकट्ठे हैं, जब इनको अलग अलग करेंगे तो ये पिंजरा हमें मुकम्मल खाली करना पड़ेगा। चलो हमने 2 मादियाँ बंद की हुई हैं जो कम होने की वजह से। वैसे दिन को हम निकाल देते बाहर इनको। ये देखें, ये ब्लैक वाली मादी है।
और इसके नीचे जो है स्लेटी कलरिंग आती है, चेक करें आप लोग। बाकी चूज़ा महंगा है। तो फाइनली ये बाहर से भाग रहे हैं अंदर बाहर। ये देखें, ये दो उधर जो है, और ये देखें ये पट्टी है जी, ये पट्ठा है। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखें ये पट्ठा है जी। ये पट्ठा है, पट्ठा एक है और एक ये है, दो तीन पट्ठे हैं, तीन पट्टियाँ हैं। वो नीचे दो लगी हुई हैं पीले पर मारनी, वाइट और पीला मिक्स पर मारनी। वो पट्टियाँ जो दो वाइट हैं और एक दो थोड़ा ब्लैक कलर रेड कलर का, ये तीन पट्टे हैं। चेक करें आप। ये बड़े चूहे सारे। तो अभी बाकी कोई मसला नहीं, ज़्यादा मसला है चूजे का जो बीमार है, दाना नहीं खा रहा। ये मैं इसको कल अंडा डाला उबाल के, सुबह खाया, शाम को उसने अंडा भी नहीं खाया। रोटी की टाइम डाली है, दूसरा मैंने रोटी नहीं खाई। दाना तो वैसे नहीं खा रहा, मैंने दाना खा ही लिया थोड़ा बहुत। अगर ये दाना नहीं खाएगा तो काफ़ी बीमार होगा। तो ये वीडियो हम आज ये अभी लगाने लगे हैं। तो जिस भाई को पता हो कि इसका क्या इलाज करना चाहिए, ये ऐसे जो है ना पारस ने घुटे हुए हमने भी को ऐसे ही रहता है, दूसरा तीसरा दिन है। चेक करें।